अगर तुम्हें लगे कि कोई बिना आवाज के मर्डर कर सकता है, तो तुम शायद सीआईए की सबसे खतरनाक गन के बारे में नहीं जानते। आपको मैं बताऊंगा, लेकिन पहले वीडियो लाइक करो और चैनल सब्सक्राइब कर लो। यह कोई आम गन नहीं थी, इसमें था एक इलेक्ट्रिक फायरिंग मैकेनिज्म। ट्रिगर दबाते ही एक माइक्रो पॉइजन डार्ट निकलता था, जो 100 मीटर दूर तक टारगेट को हिट कर सकता था। डार्ट इतना छोटा और हल्का था कि टारगेट को इसका एहसास भी नहीं होता था। जहर टारगेट के शरीर में जाते ही दिल की धड़कन बंद कर देता था। मिनटों में मौत, और कोई सबूत भी नहीं।